डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब। अरे आइए मैडम, बताइए मैडम क्या परेशानी है आज, क्या हुआ? डॉक्टर साहब, खांसी बहुत आ रही है। कब से खांसी है? जब से फोन बजता है। जब से फोन बजता है? हाँ डॉक्टर साहब। मतलब? मतलब मैसेज आते ही खांसी चालू। अच्छा मैसेज आते ही खांसी चालू? हाँ। दवा लीजिएगा। साइलेंट मोड का भी दवा दे दीजिएगा डॉक्टर साहब। साइलेंट मोड का भी दवा चाहिए आपको? हाँ। वही बेस्ट है। हम्म? हाँ डॉक्टर साहब, फ्री में। फ्री में? हाँ। अच्छा, बेस्ट दवा भी चाहिए वो भी फ्री में? हाँ डॉक्टर साहब। चलिए ठीक है, पहले चेक करवा लीजिए। चलिए ठीक है। अब फ्री में दवा देना पड़ेगा। चलिए ठीक है, फ्री में दवा ले लीजिए। अच्छा। कोई दिक्कत नहीं है। चलिए फ्री का इंजेक्शन भी लगवा लीजिए खांसी का। ठीक है डॉक्टर साहब। आइए लेट जाइए, ठीक है? ये लीजिए तक, लेट जाइए, तकलीफ लगाइए। आइए। मौसम भी गड़बड़ हो रहा है नहीं? हाँ डॉक्टर साहब, ठंडी भी ज़्यादा पड़ रही है। ठंडी भी ज़्यादा है और आपको खांसी भी आने लग गई है। हाँ। चलिए कोई बात नहीं, अच्छा दवा ले लीजिए, खांसी चली जाएगी। और कोई समस्या हो तो बताइएगा, ठीक है? ठीक है डॉक्टर साहब। और हमारे क्लिनिक में आते रहिए। चलिए ठीक है। ठीक है। चलते हैं फिर। हाँ। ठीक है चलिए। पेशेंट को बहुत खांसी आ रही थी, फ्री का इलाज चाहिए था, उसको दे दिया फ्री का इलाज।